पश्चिम ओडिशा रे किभली बेआईन कफ सिरप कारोबार चली से नहीं स्टिंग ऑपरेशन करथिला न्यूज 7 आउ एही स्टिंग ऑपरेशन परे पश्चिम ओडिशा रे एबे सुधा 11 जन गिरफ हेलेनी। आज बलांगीर 3 जन को बांधिची पुलिस। पान दुकान रे बिक्री होतला कफ सिरप 25 बोतल कफ सिरप जबत करा जायतिबा बेले 3 जन को गिरफ करिछि टाउन थाना पुलिस। बेआईन कफ सिरप कारोबार अभियोग रे जने दुकानी और 2 जन ग्राहकों को मध्य गिरफ करिछि टाउन थाना पुलिस। नरसिंह मंदिर निकट पान दुकान रु एही कफ सिरप जबत करा जायछि। संपर्क में अधिक सूचना देवाई आम सहित फोन लाइन में रही आम प्रतिनिधि चिन्मय मिश्र रही। चिन्मय कौन रही अधिक तथ्य आपण पाखे निश्चय जो भाव में पुलिस एक्शन मोड़ को आसी लगातार भाव में न्यूज 7 एनिकी खबर प्रसारण कर कि भाव में जो कफ सिरप रैकेट रही काम करुच्ची पूरा टेक्निक देखाइला से नहीं पुलिस निजर तत्परता प्रकाश देखी गत किसी दिन देखा सोनपुर और नपड़ा जो भाव में विपुल परिमाण कफ सिरप जबत कर स्पष्ट जना पड़ी पश्चिम ओडिशा गोटे प्रकार हब पलटि कफ सिरप एनिकी जो मुनाफा कमाउले बेपारी माने टार्गेट युवपीढ़ी रही युवपीढ़ी को बेस करी निशाटी व्यवहार करते युवपीढ़ी खाली युवपीढ़ी नुहति कि जो छात्र माने रही छात्र माने यार नीतिदिनिया भाव में बहुल भाव में व्यवहार करते निशार रेट जी रही तार 2 ରୁ 3 गुणा रेट नौले जो बेपारी माने रही मोटा मुनाफा कमाउले तेज पूरा पूरी जो चेर रही रायपुर ठू नहीं कटक से पश्चिमबंग कोलकाता एभली अंचल जहाँ जिनिस आसुवा जना पड़ी तेज सबुठ बड़ कथा हूँ जो रूट रे आसुची सब जिनिस प्राइवेट बस चिन्मय आप खबर पे नजर रखी था बहुत बहुत धन्यवाद आपंकर समस्त सूचना पाई चिन्मय मिश्र जी हमको अधिक सूचना देते।